हेलो डियर पेरेंट्स, आज इस वीडियो में हम देखेंगे साउंड ऑफ वाउल्स ई। मेरी पहली वाली वीडियो पे मैंने ए का साउंड दिया हुआ है, वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, प्लीज़ आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। एंड फोनिक साउंड भी दिया हुआ है। बच्चों को साउंड सिखाने से पहले आप फोनिक साउंड ज़रूर सिखाइए कि कौन सा लेटर कौन सा साउंड बोल रहा है। तो यहाँ पे ई का है, आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे ग्रुप है ई डी का, BED बेड। मैंने शॉर्ट साउंड भी बताया है जिसमें ई का साउंड आता है ए। BED बेड, FED फेड, LED लेड, RED रेड, WED वेड। देन EG का ग्रुप है BEG बेग, KEG केक, LAG लेग, PEG पेग, SEG सेक। देन AN DEN डेन, HEN हेन, MEN मेन, PEN पेन, TEN टैन। ET GET गेट, JET जेट, LET लेट, NET नेट, PET पेट। तो आप बच्चों को इस तरीके से ग्रुप बनाकर ई का साउंड बता सकते हैं। देन जब आपको पता है कि बच्चा अच्छे से समझ गया है, साउंड अच्छे से बता पा रहा है, तो आप उन्हें कुछ ऐसे वर्कशीट दीजिए, एक्टिविटी कराइए, क्योंकि जब तक आप बच्चों को एक्टिविटी नहीं कराएंगे बच्चा नहीं समझेगा। फिलिंग द ब्लैंक्स। व्हाट इज़ दिस? विच पिक्चर इज़ दिस? नेट। नेट, न ए ट। तो ए में क्या कौन सा लेटर आ रहा है? ई आ रहा है, तो NET नेट। हेन, HEN हेन। लेग, LEG लेग। बेड, BED बेड। साथ साथ में आप बच्चों को ये भी बताइए कि हेन है। हेन मीन्स मुर्गी। नेट जाली, लेग पैर। आप ऐसे बच्चों को साथ साथ बताते भी जाइए। पेन, PEN पेन। मेन, MEN मेन। रेड, रेड कलर है, RED रेड। टेन, TEN टैन। तो इस तरीके से आप बच्चों को दे सकते हैं वर्कशीट बनाने के लिए। देन यहाँ पे कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, अलग अलग टाइप के भी लिखे हुए हैं, जैसे जेन, डेल, एग, सेक। तो आप इस तरीके से बच्चों को दे सकते हैं। EGG एग, EGG एग। PEN पेन, HEN हेन। तो इस तरीके से आप बच्चों को दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें साउंड के बारे में बताइए। जितनी ज़्यादा आप उन्हें प्रैक्टिस कराएंगे बच्चा उतना ज़्यादा सीखेगा। आप वर्कशीट दीजिए बनाने के लिए, एक्टिविटी कराइए। देन राइट द राइमिंग वर्ड्स। राइमिंग वर्ड्स लिखना है। रेड, फेड, बेड। गेट, जेट, नेट। लेग, बेग, पेग। मेन, डेन, हेन। तो इस तरीके से आप दे सकते हैं बच्चों को लिखने के लिए। सर्कल द करेक्ट वर्ड। यहाँ पे ग्रुप बना हुआ है, ED का ग्रुप है। अब लास्ट वर्ड देखिए, ED, BED ED एड, BED बेड, BED एड, तो बेड। सर्कल। एग, PET पेट, MEN मेन, KEG केक। तो ऐसे सर्कल करने के लिए दीजिए, मैच करने के लिए दीजिए। बच्चे बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे क्योंकि उन्हें सर्कल मैच बहुत ज़्यादा पसंद है। तो इस तरीके से आप बच्चों को सिखा सकते हैं। ऐसे वर्कशीट बना कर दे दीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें एंड शेयर ज़रूर करें। थैंक यू।